सपना एक देखोगे, सपना एक देखोगे तो मुश्किलें हजार आएंगी। सपना एक देखोगे तो मुश्किलें हजार आएंगी। वो मंजर बड़ा खूबसूरत होगा जब कामयाबी शोर मचाएगी। वो मंजर बड़ा खूबसूरत होगा जब कामयाबी शोर मचाएगी। जय हिंद दोस्तों, वेलकम टू आवर चैनल लर्निंग कर। जिवें कि आपां लास्ट वीडियो दे विच करिया सीगा परसेंटेज दे बेसिक, और कुछ स्टूडेंट दे रिव्यू आए सीगे कि सर थोड़ी जी स्पीड तुहाडी ज़्यादा है, तो हुण आपां थोड़ी स्पीड नूं की करांगे मेनटेन, एक नॉर्मल स्पीड ते लैके चलांगे कि कोई भी बच्चे दा वो वाला कोई पार्ट ना रहे जिहदे नाल कोई एग्जाम दे विच कोई दिक्कत आए। जिवें लास्ट वीडियो दे विच बेसिक्स करे सीगे, तुसीं लास्ट वीडियो जरूर देखना। और लास्ट वीडियो दे विच की करना है, ਉਹ ਵਾਲੀ ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਔਰ ਫਰੈਕਸ਼ਨ ਨੂੰ ਯੂ ਜ਼ਰੂਰ ਯਾਦ ਕਰਨਾ ਹੈ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਮੈਂ ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਵੈਲਿਊ ਔਰ ਫਰੈਕਸ਼ਨ ਲਿਖਵਾਈਆਂ ਸੀਗੀਆਂ। ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੇਸ ਤੇ ਆਪਾਂ ਕੁਝ ਕੁਐਸਚਨ ਕਰਾਂਗੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ, ਜਿਵੇਂ ਆਪਣਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਹੈ, ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਆਪਾਂ ਲੈਵਲ ਨੂੰ ਵਧਾਉਂਦੇ ਜਾਵਾਂਗੇ ਕਿ ਜਿਸ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਵੀ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਨਾ ਆਏ ਕੋਈ ਵੀ ਕੁਐਸਚਨ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਐਗਜ਼ਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ 15 ਤੋਂ 20 ਸੈਕਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਐਸਚਨ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰ ਲੇ। ਕੁਝ ਪਾਰਟ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਵੀ ਆਪਾਂ ਪੇਪਰ ਦਿੰਦੇ ਆ ਕੁਝ ਪਾਰਟ ਟ੍ਰਿਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕੁਝ ਬੇਸਿਕਸ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟ੍ਰਿਕੀ ਵੀ ਸਿਖਾਵਾਂਗਾ ਔਰ ਬੇਸਿਕਸ, ਪਰ ਬੇਸਿਕਸ ਤੋਂ ਹੀ ਕੀ ਬਣਦੀ ਹੈ ਸਾਰੀਆਂ ਟ੍ਰਿਕਸ। ਆਪਾਂ ਹਰੇਕ ਕੁਐਸਚਨ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸੋਲਵ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ। ਜਿਹੜਾ ਤਰੀਕਾ ਸਟੀਕ ਔਰ ਬੈਸਟ ਹੋਏਗਾ ਉਹ ਹੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਐਗਜ਼ਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਐਸਚਨ ਕਰਾਂਗੇ, ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਮੈਕਸਿਮਮ ਕੁਐਸਚਨਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੋਏਗਾ। ਤਾਂ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕੁਝ ਕੁਐਸਚਨਸ। ਜਿਵੇਂ ਕੁਝ ਆਪਾਂ ਲਿਖੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਪਿੱਛੇ ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਵੈਲਿਊ ਔਰ ਫਰੈਕਸ਼ਨ ਵੈਲਿਊਜ਼, ਤੁਸੀਂ ਕਾਪੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਲੈਣਾ ਹੈ, ਪੁਰਾਣੀ ਜਿਹੜੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖੀ ਹੈ ਕਾਪੀ ਲੈਣੀ ਹੈ, ਫਰੈਕਸ਼ਨ ਵੈਲਿਊ ਯਾਦ ਕਰਨੀ ਹੈ 2 ਤੋਂ 3 ਵਾਰ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਵੈਲਿਊ ਯਾਦ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਕਿਵੇਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਹੈ ਉਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ। ਜਿਵੇਂ ਕੀ ਸੀਗੀ, 16 ਸੀ 2/3%, ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਹੈ ਜੀ, 16 ਸੀ 2/3%। ਇਹਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖੋ 16 3 48, 48 2 ਕਿੰਨਾ ਹੋ ਗਿਆ 50, 50/3 ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਦਾ ਸਾਈਨ ਹੈ, 50/3 ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਦਾ ਸਾਈਨ ਹਟਾਓ। ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਵੈਲਿਊ ਆਏਗੀ ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਦਾ ਸਾਈਨ ਹਟਾਓ, ਵੱਡੇ 'ਚ ਕਿੰਨਾ ਲਾ ਦਿਓ ਜੀ 100, 100 ਲਾ ਦਿਓ। ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਟੇਬਲ 'ਤੇ ਕੱਟਾਂਗੇ 50 'ਤੇ, ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ ਜੀ 2, 1/6। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ 16 ਸੀ 2/3%, ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਦੇ ਰਿਹਾ ਜੀ 1/6। ਹੁਣ 6 ਜਿਹੜਾ ਨੰਬਰ ਆ ਰਿਹਾ ਡਿਨੋਮੀਨੇਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਸਾਡੀ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਓਰੀਜਨਲ ਵੈਲਿਊ, ਉਹ ਸਾਡੀ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੀ, ਓਰੀਜਨਲ ਵੈਲਿਊ। 6 ਯੂਨਿਟ ਕੀ ਹੈ ਜੀ, ਓਰੀਜਨਲ ਨੰਬਰ ਜਾਂ ਓਰੀਜਨਲ ਵੈਲਿਊ। 6 ਯੂਨਿਟ ਦਾ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ 16 ਸੀ 2/3% ਨਿਕਾਲ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਨੰਬਰ ਆ ਰਿਹਾ ਇਹ ਸਾਡਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਜੀ, ਰਿਜ਼ਲਟ। ਇਹ ਸਾਡਾ ਕੀ ਆ ਰਿਹਾ, ਪਰਿਣਾਮ ਆ ਰਿਹਾ। ਕੀ ਆ ਰਿਹਾ ਜੀ, ਰਿਜ਼ਲਟ। ਜਦੋਂ ਵੀ 6 ਯੂਨਿਟ ਦਾ 16 ਸੀ 2/3% ਕੱਢਾਂਗੇ ਤਾਂ ਰਿਜ਼ਲਟ ਕਿੰਨਾ ਆ ਰਿਹਾ ਜੀ, 1। ਜਿਵੇਂ ਦੇਖੋਗੇ 6 × 16 ਸੀ 2/3%, ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਦੇ ਰਿਹਾ ਜੀ, 1। 6 ਦਾ 16 ਸੀ 2/3% ਨਿਕਾਲੋਗੇ ਕਿੰਨਾ ਨਿਕਲੇਗਾ, 1। ਇਹ ਕੀ ਸੀਗਾ ਸਾਡਾ, ਰਿਜ਼ਲਟ। ਇੱਥੇ ਵੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਹੀ ਗੱਲ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਜਦੋਂ 16 ਸੀ 2/3% ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਫਰੈਕਸ਼ਨ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, 1/6। 6 ਡਿਨੋਮੀਨੇਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ ਜੀ, ਸਾਡੀ ਓਰੀਜਨਲ ਵੈਲਿਊ। ਓਰੀਜਨਲ ਵੈਲਿਊ ਦਾ 16 ਸੀ 2/3% ਨਿਕਾਲਾਂਗੇ ਤਾਂ ਰਿਜ਼ਲਟ ਕਿੰਨਾ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਜੀ, 1। ਆਹੀ ਫਰੈਕਸ਼ਨ ਵੈਲਿਊ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਹੈ ਉਹ ਆਪਾਂ ਕੁਐਸਚਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ। ਕੁਝ ਕੁਐਸਚਨ ਲਿਖਵਾਏ ਸੀਗੇ ਇਹ ਫਰੈਕਸ਼ਨ ਵੈਲਿਊ ਜਾਂ ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਵੈਲਿਊ ਨੂੰ ਫਰੈਕਸ਼ਨ ਵੈਲਿਊ 'ਚ ਕਿਵੇਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ 466 ਸੀ 2/3%, ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਲਿਖਵਾਇਆ ਸੀਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਰਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੋੜ ਲਓ। ਇਹਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਲਿਖ ਲਓ ਜੀ, 400%, ਇਹਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਲਿਖ ਲਓ ਜੀ, 66 ਸੀ 2/3%। 400% ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਜੀ 4, 66 ਸੀ 2/3% ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਜੀ 2/3। ਜਦੋਂ ਸੋਲਵ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿੰਨਾ ਆ ਜਾਏਗਾ, ਐਲਸੀਐਮ 3। ਇਹਨੂੰ ਕ੍ਰੋਸ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰੋਗੇ ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ ਜੀ 12, ਇਹਨੂੰ ਕ੍ਰੋਸ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰੋਗੇ ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ ਜੀ 2, ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ ਜੀ 14/3। 3 ਯੂਨਿਟ ਸਾਡੀ ਕੀ ਸੀਗੀ, ਓਰੀਜਨਲ ਵੈਲਿਊ। 3 ਯੂਨਿਟ ਕੀ ਸੀਗੀ ਸਾਡੀ, ਓਰੀਜਨਲ ਵੈਲਿਊ। ਇਹਦਾ ਮੈਂ ਕਿੰਨਾ ਨਿਕਾਲਿਆ ਜੀ, 3 ਯੂਨਿਟ ਦਾ ਨਿਕਾਲਿਆ 466 ਸੀ 2/3%। 3 ਯੂਨਿਟ ਦਾ ਜਦੋਂ 466 ਸੀ 2/3% ਨਿਕਾਲਾਂਗੇ ਤਾਂ ਰਿਜ਼ਲਟ ਕਿੰਨਾ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਜੀ,
रिजल्ट वैल्यू कितनी आ रही है जी? 14 यूनिट। ओरिजिनल वैल्यू कितनी सी? 3 यूनिट। आपा कुछ एक्स वगैरह या वाई जेड कुछ मन के नहीं करना वेरिएबल, आपा की करना है यूनिट दे विच लैके चलांगे, पूरा बेसिक्स होएगा। और यूज किनू करांगे? परसेंटेज वैल्यू और फ्रैक्शंस वैल्यू नू। तो तुसी इस तरह प्रैक्टिस करनी है। कुछ होर नंबर भी लिखवाए सीगे मैं, तुसी जिवें देखोगे 14 2/7% इहदी वैल्यू किन्नी है? 1/7। जे मैं कहदा 457 सी 1/7%, इहनू सोल्व करना है तो इहनू किवें तोड़ांगे जी? 400% दे विच प्लस 57 सी 1/7%। आह वाले सानू स्टैंडर्ड परसेंटेज वैल्यू का आंसर पता है। 400% जो तोड़ांगे कि आएगा 4। 57 सी 1/7% तोड़ रहे होंगे कि आएगा जी? 4/7, क्योंकि आप लास्ट वीडियो दे विच ये करिया सीगा। हुण सोल्व करदे आ, आ रिजल्ट नू सोल्व करदे आ, कि आएगा जी? 4+4/7। एलसीएम लाँगे कि आएगा जी? 7। जो तो इन्हें सोल्व करेंगे 7 4 28, 28 4 कि आ गया जी? 32। 32/7। हुण तुहानू पता लग गया जो तो 457 से 1/7% सोल्व कर रहे हैं तो रिजल्ट कि आ रहा है? 32/7। रिजल्ट कि आ रहा है जी? 32/7। कोई भी तुम देखना जो कैलकुलेशन मिसटेक हो देख लेना। 7 यूनिट की है साड़ी ओरिजिनल वैल्यू, 7 यूनिट की है जी ओरिजिनल वैल्यू। और इहदा किन्ना निकालिया जी? 457 से 1/7%। और रिजल्ट किन्ना आ रहा जी? 32। रिजल्ट किन्ना मिल रहा जी मैनू? 32। तुसी भी नाल कॉपी के उपर सोल्व करना है। जब भी वीडियो देखनी है तो नाल कॉपी पेन लैके जरूर बैठना है कि कोई भी क्वेश्चन तुहाडा मिस ना हो। तो जरूर करना जिन्ना भी आ रहा जी। अगे वधदे हां जी नैक्सट क्वेश्चन वल। तुसी इन्हां नोट कर लेना और अपने कमेंट्स दे विच जरूर रिव्यू देना कि स्पीड और तुहानू साडा कंटेंट किदां लग्या। जे स्पीड ज़्यादा लगे तो सानू रिव्यू देना कि स्पीड सर होर भी स्लो करो कि सानू समझने विच कोई दिक्कत ना आए। जिवें तुहाडे रिव्यू आउणगे असीं उदां दा ही तुहाडे लई कंटेंट लैके आवांगे। तुसीं की करना है जिवें कि पुराने टाइम दे विच कहिंदे जिवें संस्कृतिक अपनी जिहड़ी हैगी है जदों वी गुरु कोल शिक्षा लैण जांदे सीगे, ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਚੇਲਾ ਜਾਂ ਗੁਰੂ ਕੋਲ ਸਿੱਖਿਆ ਲੈਣ ਜਾਂਦਾ ਸੀਗਾ ਤਾਂ ਕੀ ਦਿੰਦਾ ਸੀਗਾ? ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਦਕਸ਼ਣਾ। ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਦਕਸ਼ਣਾ ਨਹੀਂ ਲੈ ਰਹੇ, ਅਸੀਂ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਦੇ ਉੱਪਰ ਜੁੜੋ ਔਰ ਇਸ ਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਬੱਚਿਆਂ ਤੱਕ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਔਰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਔਰ ਰਿਵਿਊ ਦਿਓ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਡਾ ਕੰਟੈਂਟ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਲੱਗਿਆ। ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਸਿਰਫ ਆਹੀ ਆਸ਼ਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਸਾਡੇ ਕੰਟੈਂਟ ਨਾਲ ਜੁੜੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੋ ਵੀ ਪੜਾਇਆ ਜਾਏਗਾ ਉਹ ਬਿਹਤਰੀਨ ਹੋਏਗਾ, ਸਭ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਹੋਏਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਟੀਮ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਲਰੇਡੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਐਗਜ਼ਾਮ ਕਲੀਅਰ ਆ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਮੇਰਾ SSC CPO ਆ 2018, 2019 ਵਾਲਾ ਵੀ ਹੈ। ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੋਲ ਨੰਬਰ ਲਿਖ ਦਿਆਂਗੇ। SSC GD ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ 87 ਸੀਗੇ ਆਊਟ ਆਫ 100। FCAT ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਕਲੀਅਰ ਹੋਇਆ, PSPCL ਕਲੀਅਰ ਹੋਇਆ, ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦਾ ਕਲੀਅਰ ਹੈ, ਐਗਜ਼ਾਮ ਕਲੀਅਰ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਚਲੋ ਰਿਜ਼ਲਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੇਟਿੰਗ ਹੈ ਜੋ ਵੀ ਹਾਲੇ ਡਿਲੇ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਰੋਨਾ ਦੇ ਕਰਕੇ, ਜੋ ਵੀ ਅੱਗੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ। ਪਰ ਸਾਡਾ ਕੀ ਮਕਸਦ ਕੀ ਹੈ? ਜੋ ਵੀ ਜਿੱਦਾਂ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਜਿਹੜੀ ਸਟ੍ਰੈਟਜੀ ਅਸੀਂ ਫੋਲੋ ਕਰੀ ਹੈ ਕਿ ਐਗਜ਼ਾਮ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਡੀਲ ਕਰਨਾ, ਪੇਪਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਆਪਾਂ ਕਿਵੇਂ ਵਧੀਆ ਆਪਣਾ ਬੈਸਟ ਦੇਣਾ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਹੀ ਚੀਜ਼ ਸਿੱਖਣੀ ਹੈ ਔਰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਦੋਸਤਾਂ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ। ਔਰ ਇਹ ਭਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਬਿਲੀਵ ਕਰਨਾ ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਬੈਸਟ ਹੋਏਗਾ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਵਾਰ ਵਾਰ ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਕੰਟੈਂਟ ਲਿਖਾਵਾਂਗੇ, ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਾਪੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਲਿਖ ਕੇ ਵਾਰ ਵਾਰ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਉਹ ਹੀ ਤੁਹਾਡੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਬੁੱਕ ਕੀ ਕਰੇਗੀ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਗਜ਼ਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਲਪ ਕਰੇਗੀ। ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਵੱਲ ਵਧਦੇ ਹਾਂ। ਫਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਇਫ 16 2/3%, ਇਫ 16 2/3% ਆਫ ਆ ਨੰਬਰ ਇਜ ਐਡਿਡ, ਇਫ 16 2/3% ਆਫ ਆ ਨੰਬਰ ਇਜ ਐਡਿਡ ਵਿਦ ਇਟਸੈਲਫ, ਦੈਨ ਰਿਜ਼ਲਟ ਬਿਕਮਸ, ਦੈਨ ਨੰਬਰ ਬਿਕਮਸ
1956, 4956, वट विल बी द, या वट इज द ओरिजिनल नंबर, वट इज द ओरिजिनल नंबर। जिमें कि दस्या सीगा तुहानू दोनों मैथड जां जिन्ने भी मैथड होणगे तुहानू करवावांगा। क्वेश्चन सोल्व करदे आपां, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, जिन्नियां भी गल्लां करियां हुण आपां टाइम वेस्ट नहीं करना, आपां डायरैक्ट मुद्दे ते आउणे आ। क्वेश्चन सोल्व करदे आ, किवें करना सीगा, परसेंटेज दा तुहानू मीनिंग दस्या सीगा, हुण परसेंटेज दा मीनिंग तुहानू असल दे विच क्लीयर होएगा कि परसेंटेज एक्चुअल दे विच है कि। परसेंटेज वैल्यू किन्नी है जी, 16 / 2/3%। इनू भी यूज़ करने हैं और आप करते हैं जो ट्रडिशनल वे हों, जो आप छोटी क्लासा करते हैं, लैट एक्स बी ओरिजिनल नंबर। एक्स की है जी ओरिजिनल नंबर, की करना है एक नंबर का कि लैना जी 16 / 2/3%, आवल नंबर है यदा कि लैना जी 16 / 2/3%। किदे विच ऐड करना है जी, इज एडेड विद इट सैल्फ, उ नंबर दे विच ऐड करना है, तो रिजल्ट कितना बन जाता जी 4956। हुण आपां पता है इहदी फ्रैक्शन वैल्यू किन्नी है, जे कोई सोल्व करन बैठणगे फिर तो टाइम लगेगा। मैं तुहानूं हुण दस्सिया सीगा टैक्टिक्स की हुंदी है, टैक्नीक की यूज़ करनी है, आ सारियां परसेंटेज वैल्यू तुहानूं याद होनी चाहिए। किन्ना आएगा जी 1/6, किन्ना आएगा जी 6x, जो सोल्व करा इनू 6x + x, एलसीएम लिया कि आ गया जी 6 × 4956, कि बनेगा जी 7x + 6 4956। हूँ सत्त कै सत्त की होएगा, डिवाइड करेगा, कैंसल होएगा, कि 7 × 7 = 49, फिर 0 × 56 क्योंकि 5 छोटा है, 708 आ गया, कट के कि आ गया जी 708। एक्स बटा छे की वैल्यू कि आएगी 708, आप करना एक्स की वैल्यू, जो एक्स की वैल्यू क्ढांगे सोल्व करेंगे कि आ जाएगा 708 में 6 ना गुणा करो 7 × 6 = 42, कि आ गया जी 4248, रिजल्ट कि मिल गया जी 4248। हुण आई क्वेश्चन आप दूसरे वे नाल करते हैं सोल्व, सैकेंड वे की साडा जी, सैकेंड वे कहड़ा जी, बेसिक्स। मैं बेसिक कहना, कोई उन्होंने ट्रिक नहीं कहना, ट्रिक अपने आप बनती है। देखो 16 / 2/3%, ये भी याद रखना, जो 16 / 2/3% लिखा है, जो 2/3 सोल्व करते हैं तो डेसिमल फॉर्म की होंगी है 16.66%। यदि फ्रैक्शन वैल्यू कितनी है जी, आप करी सी 1/6। मैं क्या जी डिनोमिनेटर के जो नंबर होंगे वो साडा की होंगे ओरिजिनल नंबर, की होंगे जी ओरिजिनल नंबर, ओरिजिनल नंबर किन्ना जी 6 यूनिट, 6 यूनिट है जी ओरिजिनल नंबर। सिक्स यूनिट का किन्ना निकालिया जी 16 / 2/3%, या डेसिमल फॉर्म से कह सकते 16.66%, तो रिजल्ट किन्ना मिलया जी 1, रिजल्ट किन्ना मिल रहा सानू 1। उन्होंने की क्या क्वेश्चन दे विच, एक 16 / 2/3% कढ़ो एक नंबर का, तो कि ऐड कर दौ ओरिजिनल नंबर ऐड कर दौ, जे आप 6 यूनिट ओरिजिनल नंबर मन्ने तो ऐड कि करना जी 6 यूनिट का 16 / 2/3%, और रिजल्ट आ कि रहा जी 1, तो की करना जी 1 यूनिट की करना जी ऐड, ऐड करके कि आ गया रिजल्ट 7 यूनिट। 7 यूनिट की वैल्यू कि जी 4956, 1 यूनिट की वैल्यू कर लेंगे 7 डिवाइड करो कि आ गया जी 708। पता की करना है ओरिजिनल वैल्यू, तो 6 यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी जी, क्योंकि ओरिजिनल नंबर कितना सीगा 6 यूनिट, 6 यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई 708 × 6, आंसर कितना आ रहा जी 4248। देखो मैं बोर्ड के उपर तुहानू समझाने लई काफ़ी टाइम लगा रहा, पर जो तुसी अपने आप करोगे तो तुहानू टाइम काफ़ी घट लगेगा, तुहानू नोट कर लेना। हुण कुछ क्वेश्चन है जो जिहड़ी कंपाइल करे हुए सारी PDF, आप अगे नैक्सट क्वेश्चन वाल वधे हां। एक क्वेश्चन एग्जाम ओरिएंटेड नहीं है, पर यह करना कि साडा बेस बना जाएंगे, पर कुछ पेपरों के क्वेश्चन आए भी हुए हैं जो काफ़ी पुराने हुए हैं, तो पुराने सारे कह लो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही है सारे जिन्हें भी है।
नैक्सट क्वेश्चन वाल वधे जी। पहला एक और मैथड है, थर्ड मैथड देखो, जे तुहानू ऑप्शन दिती हुई है एग्जाम दे दिती हुई ऑप्शन, हाँ कुछ क्वेश्चन ऐ होंगे है कि साढ़े बनते ही नहीं, समझ ही नहीं आते, तो ऑप्शन ऑप्शन नाल टैकल करते हैं, तो तुम इतने भी देखोगे कि आप ही सकते हैं ऑप्शन नाल किवें टैकल करना है। पहली ऑप्शन है जी 4248, दूसरी ऑप्शन है जी 4125, तीसरी ऑप्शन है जी 4215, चौथी ऑप्शन है जी 1458। हुण तुसीं इह देखो जदों 16 करिया सीगा परसेंटेज वैल्यू नूं कितना बनिया सीगा, 16 सी 2/3% कितना जी 6 यूनिट, ओरिजिनल नंबर की हुंदा डिनोमिनेटर साडा 6 यूनिट, और जिहड़ा न्यूमिनेटर दे विच आ रहा उह 6 यूनिट दा की आ रहा जी रिजल्ट, कितना रिजल्ट आ रहा हुंदा 16 सी 2/3%। जे ओरिजिनल नंबर है तो की होएगा, 6 से डिवाइड होएगा, 6 से डिवाइड होवल नंबर हुंदे आ जिहड़े इहदे फैक्टर बनाओ, दो फैक्टर बनणगे 3 ते 2, जिहड़े नंबर 3 ते भी डिवाइड होणगे 2 ते भी, 2 ते ओवल नंबर डिवाइड हुंदे आ जिन्हां दे लास्ट विच कह लो लास्ट जिहड़ा डिजिट हुंदा यूनिट डिजिट ईवन होए ओवल डिवाइड हो रहा जी, बिल्कुल हो रहा जी 3 ते हो रहा, 3 ते किवें डिवाइड हुंदे आ तुसीं देखो ओवल नंबर भी नहीं डिवाइड हो रहा, देखो 6 ते नंबर ओवल डिवाइड होएगा जिहड़ा 3 ते भी होएगा और 2 ते भी होएगा, आ भी 2 ते नहीं हो रहे इहदा मतलब 6 ते डिवाइड नहीं होने, कि नंबर हो रहा जी 8, 5, 13, 3, 4, 17, 1, 18, 3 ते नंबर ओवल डिवाइड हुंदे आ जिहड़े नंबर का डिजिट सम आ देखो 8, 5, 13, 3, 4, 17, 1, 18 जी डिवाइड हो रहा है। दूसरा क्वेश्चन आ देखने ऑप्शन एक बार ऑप्शन है आ 2 ते भी डिवाइड हो रहा है, 3 ते चेक करते हैं 8, 4, 12, 12 ते 2, 14, 14, 4, 18 ये भी डिवाइड हो रहा है, पर तुसीं ये देखो जो तो मैं 1458 का 16 सी 2/3% निकालांगा, तुसीं 1458 का 100% भी निकाल के देखोगे ना, 100% मतलब की हुंदा वह सारा का सारा नंबर, जिवें 5 रुपये मेरे को, मैं 5 रुपये का 100% निकाल दिया कि आएगा 5 रुपये आएगा, 5 रुपये में 5 रुपये 100% ऐड कर दिया तो कितना बन जाएगा 10, 1458 का 100% निकाला तो कितना बनेगा 1458 तो कितना बन जाएगा 2916 रुपये बन जाएगा या 2916 बन जाएगा, पर इतने कितना निकालना 16 सी 2/3% उनके चौथे हिस्से तो भी घट, वो ये ऐड करिए 4956 बन जाएगा, कदे नहीं बनना, यह मीनिंग आ वाला साडा आंसर नहीं है, ऑप्शन कि होगी जी 4248। नैक्सट क्वेश्चन वाल वधदे जी, मैं हुण बड़े आराम नाल करवा रहा तो तुसीं देखना है जो भी तुहानूं किसी क्वेश्चन दे विच दिक्कत आए। दूसरा क्वेश्चन, इफ 6 सी 2/3% इफ 6 सी 2/3% ऑफ अ नंबर इज सबट्रैक्टिड, हुण की करना जी इज सबट्रैक्टिड सबट्रैक्टिड फ्रॉम इटसैल्फ दैन रिजल्ट बिकम्स या दैन नंबर बिकम्स कितना बनता है जी 5670। फाइंड द ओरिजिनल नंबर, तो तुसी की करना है जी इन्हें सोलो करके देखो जो मैं करवाया सीगा लास्ट दे विच, तुसी ये देखो एक चीज़ लिखवाई सी तुहानू कोई नंबर 20% इनक्रीज़ हो रहा है, मैं कहा जी 20% की हो रहा जी इनक्रीज़, एक नंबर 14 सी 2/7% की हो रहा जी डिक्रीज़ हो रहा, आ इनक्रीज़ है जी आ के जी डिक्रीज़ कितना हो रहा 20%, मैं कहना जी 100% है कोई नंबर की अपने आप से 100% है, जो 20% डिक्रीज़ होया तो रिजल्ट कितना आएगा जी, आ सी ओरिजिनल वैल्यू आ के जी रिजल्ट या न्यू वैल्यू, किसी नंबर दे विच सॉरी इनक्रीज होया तो 20% की होएगा ये इनक्रीज़ हो जाएगा, जो 20% इनक्रीज़ हो गया कितना बन जाएगा रिजल्ट, पर जे मैं इतने कर दाँ तुम ये देखो 100% नंबर सेगा तो ये की करना जी माइनस करना 14 सी 2/7% की होया डिक्रीज़ होया वो नंबर का वैल्यूज़, कोई नंबर सेगा वो 20% वाधा कर इनक्रीज़ किया तो कितना बन गया 120%, हुण 100% है ये की करे जी डिक्रीज़ कर 14 सी 2/7% जब डिक्रीज़ कर तो माइनस करोगे की करते होने जी एक वधा के 14 वधावे कि आएगा 1500 के गया कि आ गया जी 85, 7 दे 2 गया कि गया जी 5, 85 से 5/7%, पर इनकी सानू फ्रैक्शन वैल्यू निकालनी की हो जानी है टफ होएगी, यदा मीनिंग की करना पैना सानू फ्रैक्शन किवें टैकल करना है तुम ये देखो आई चीज़ में आप दोबारा सोल्व करते हैं,
तुम देखो 120% का बना के देखो कितना बनेगा, 120/100 5/6 कितना बनेगा जी, 6/5 6/5 जो 85 से 5/7% निकालने हैं तो कितना बनेगा जी, तुम ये देखो 14 से 2/7% होंगे जी, किन्ने ना मल्टीप्लाई होएगा 6 नाल, कितना बनेगा जी 14 6 84 आ कितना बनेगा जी 12/7 हूँ कितना बनेगा जी 85 जो 7 पाक करांगे 7 आएगा पूरा कितना बचेगा 5 इहदा मीनिंग कितना बनेगा जी 6/7 ओरिजिनल वैल्यू सी 5 उहदा 20% इनक्रीज किया कितना इनक्रीज किया 20% ओरिजिनल वैल्यू का जो 20% इनक्रीज किया तो कितना बनेगा जी 6 रिजल्ट कितना बन गया इनक्रीज करके 6 जे मैं कह दा 7 यूनिट सीगा कोई ओरिजिनल नंबर उहदा डिक्रीज कितना किया 14 से 2/7% तो रिजल्ट कितना मिल रहा जी 7 तो कितना हो रहा जी कट के 1 यूनिट कट रहा कितना हो रहा जी 6 जो 7 दा 14 से 2/7% घटाने तो कट के कितना बन जाता जी 6 आ इस चीज़ को दूसरे तरीके करते हैं तुम देखो 20% 1/5 मैं कहीं ओरिजिनल वैल्यू कितनी है जी 5 यूनिट जो 20% इनक्रीज करेंगे 5 दा 20% कितना होंगे जी देखो 5 दा 20% निकाल के देखो मैं तुम्हें दस्या जीगा लास्ट के जो स्टार्टिंग करिया सीगा आपां कितना होंगे जी 1/5 आएगा 5 यूनिट सीगा ओरिजिनल नंबर उहदे विच कितना इनक्रीज करना है 20% तो रिजल्ट कितना होंगे जी 1 इनक्रीज करना है इहदा मीनिंग 5 पहला सीगा ओरिजिनल वैल्यू 5 सीगी ओरिजिनल वैल्यू इनक्रीज किया इनक्रीज कितना किया जी 5 दा 20% तो कितना इनक्रीज हो गया 1 न्यू वैल्यू कितनी आ गई जी 6 यूनिट वही चीज़ आप दोबारा करते हैं 14 से 2/7% आ कि लेंथी बन गया यदि वैल्यू देखा जी 1/7 डिक्रीज होया तो माइनस का साइन ला दिया करो 7 यूनिट सीगा ओरिजिनल नंबर की सीगा ओरिजिनल वैल्यू 7 यूनिट सीगा ओरिजिनल वैल्यू डिक्रीज कितना है जी 14 से 2/7% जो 7 दा 14 से 2/7% कढ़ांगे तो रिजल्ट आटोमेटिकली कितना मिलेगा जी 1 की होया डिक्रीज होया 7 दे विचों जे 1 डिक्रीज करेंगे 7 की सीगा ओरिजिनल वैल्यू डिक्रीज करके न्यू वैल्यू कितनी आ गई जी 6 यूनिट तो इस तरह आप क्वेश्चन करना है तुम्हें समझ लो इनक्रीज या डिक्रीज ये सक्सैसिव है एक जी सक्सैसिव इनक्रीज या डिक्रीज बाकी आप अगे देखा किमें सक्सैसिव यूज़ हुंदा है जो कंपाउंड इंट्रस्ट करांगे प्रॉफिट एंड लॉस करांगे डिस्काउंट करांगे उहदे विच चीज़ां यूज़ होणगियां तां क्वेश्चन करते हैं 6 से 2/3% तुसीं एक्स नाल अपने आप करना है 6 से 2/3% का मतलब 6 3 18 18 2 20 20/3 मैं हुण लिख रहा वार वार नहीं लिखना 20/3% साइन हटाओ बटे च 100 मैं चीज़ नूं डायरैक्ट लिखना करना है किन्नी फ्रैक्शन वैल्यू आउंदी है पर तुसी याद करो वार वार कितना है जी 1/15 6 से 2/3% की फ्रैक्शन वैल्यू या 6.66% वैल्यू की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी जी 1/15 कितना जी 1/15 हुण क्या है जी 15 यूनिट सीगा साडा ओरिजिनल नंबर ओरिजिनल वैल्यू 15 यूनिट का कितना निकाला जी 6 से 2/3% और रिजल्ट कितना मिला जी 1 की है इफ 6 से 2/3% ऑफ नंबर मैं नंबर कितना मान लिया 15 यूनिट का 6 से 2/3% कितना जी 1 की करना है जी सबट्रैक्टिड किहदे विच करो किहदे विचों करना है जी इफ 6 से 2/3% ऑफ नंबर इज सबट्रैक्टिड फ्रॉम इटसैल्फ आही नंबर के किन्ना सबट्रैक्ट करना है आही नंबर का 6 से 2/3% 15 यूनिट सीगा पहला किन्ना सबट्रैक्ट करना है जी 1 यूनिट जो 1 यूनिट सबट्रैक्ट करा कि रह जाएगा रिजल्ट 14 यूनिट 14 यूनिट की वैल्यू कि जी 5670 कि आ गया जी 1 यूनिट की वैल्यू 14 × 56 कि आ गया जी जो कैंसल करा कि बनेगा 405 पर निकालना कि एक्चुअल ओरिजिनल वैल्यू कि मनी सी 15 यूनिट 15 यूनिट मल्टीप्लाई करा 405 कि आ जाएगा जी आप लैवल में हौली हौली बढ़ाते जावे तो तुम्हें देखना है कि क्वेश्चन के फ्रैक्शन वैल्यू या परसेंट वैल्यू किमें यूज़ करना है तो नोट कर लेना फिर अगर नैक्सट क्वेश्चन वाले बढ़ते हैं जे तुम स्पीड ज़्यादा लगे तो जरूर दसना कमेंट या रिव्यू
अपने देने कि सर स्पीड ज़्यादा, पर मैं तो नॉर्मल स्पीड में चल रहा जिमें पहला पढ़ा ना अकैडमी दे। इज एडिड की करना है जी, इज एडिड विद इट सैल्फ, इज एडिड विद इट सैल्फ दैन नंबर बिकम्स 900। वट इज़ द ओरिजिनल वैल्यू? हूँ आप जल्दी जल्दी करते हैं, लास्ट वाले क्वेश्चन की तुम्हें ऑप्शन मैं दे देना, तुम घर अपने आप ट्राई करना है। लास्ट वाले क्वेश्चन की ऑप्शन है 70-15, 81-02, तीसरी ऑप्शन है जी 60-75, चौथी ऑप्शन जी 50-12। जो सोल्व करना है तो मैं करवा देना, किन्ना सेगा 6×2.3%, ओरिजिनल वैल्यू कितनी बनेगी जी 15 यूनिट। आप करनी की जी ओरिजिनल वैल्यू 15 यूनिट डिवाइड करके देखो, आप 15 डिवाइड हो रहा है, तुम ये देखो 15 डिवाइड करने 5 और 3 डिवाइड करेंगे, 5 डिवाइड हो रहा जी पर 3 डिवाइड नहीं हो रहा, 3 डिवाइड किमें करी जी, सारे डिजिट का सम करो 6, 7, 13 ना अगे जी 8, 1, 10, 8, 1, 9, 9, 2, 11, 3 डिवाइड नहीं हो रहा, तुम ये देखो 1, 2, 3, 3, 5, 8, 3 डिवाइड नहीं हो रहा, जो 3 डिवाइड नहीं हो रहा यदा मीनिंग 15 भी डिवाइड हो नहीं होना, क्योंकि 15 जो डिवाइड करना है तो 5 भी डिवाइड होए और 3 भी डिवाइड होए, यदा मीनिंग एक ही ऑप्शन रह गई कड़ी जी 60-75। आई क्वेश्चन करते हैं जी, इनकी ऑप्शन है 840, दूसरी ऑप्शन है 810, तीसरी ऑप्शन है जी 850, फोर्थ ऑप्शन है जी 870। तुसी यहाँ देखो 11×1.9%, मैं इनकी डेसिमल फॉर्म भी लिख देना क्योंकि पेपर के 11.1×9% की जगह पर कि आ सकता है 11.11%। इनकी फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है 1/9, 9 यूनिट की है जी ओरिजिनल वैल्यू, यदा कि निकालिया जी 11×1.9%, रिजल्ट कि मिल रहा सानू 1 यूनिट। वो की करना है नंबर के ऐड करना है, की करना है जी 9 यूनिट के 11×9.1% ऐड करना है, रिजल्ट कितना बन जाता जी 900, कितना बन जाता जी 900, कितना आ गया जी 10 यूनिट, 10 यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई जी 900, 1 यूनिट की वैल्यू 90, 1 यूनिट की वैल्यू जी 90 है तो कढ़नी कितनी वैल्यू जी 9 यूनिट की, 9 यूनिट की हो जाएगा बोथ साइड मल्टीप्लाई, लो जी 810। इन्ना टाइम लगना है अपना क्वेश्चन के कोई भी करेंगे, पहली ऑप्शन देखो जी 840, 9 डिवाइड हो रही है, तुम देखो ओरिजिनल वैल्यू करनी है ना 9 यूनिट, नहीं हो रहा डिवाइड, हो रही है जी आ डिवाइड हो रहा है, नहीं जी नहीं हो रहा, यदा मीनिंग आंसर की बनना ऑप्शन तो डायरैक्ट 810, जो नंबर डायरैक्ट डिवाइड होएगा वही साड़ी की होगी वैल्यू। कई बार ऑप्शन दो मैच कर जाती है पर तुम टैकल कर लेना, तुम देख लेना जी। अभी नैक्सट क्वेश्चन वाल वधदे हां जी, इफ 64 इज एडिड इन नंबर, इफ 64 इज एडिड इन नंबर इन अ नंबर दैन रिजल्ट बिकम्स, दैन रिजल्ट बिकम्स, दैन रिजल्ट या नंबर बिकम्स कुछ भी आ सकता जी जगह, दैन नंबर बिकम्स 157×1/7% ऑफ इट सैल्फ, ऑफ इट सैल्फ, वट इज़ द ओरिजिनल नंबर? तुझे देखना स्टेटमेंट ध्यान, इफ 64 इज एडिड इन नंबर दैन नंबर बिकम्स, दैन नंबर बिकम्स 157×1/7% ऑफ इट सैल्फ। फर्दर जिन्हें भी एग्जाम आ रहे हैं पटवारी पंचायत सैकटरी PSSSB जो एक्साइज या कानूगो ये सारे की होएगा हैल्पफुल होएगा, जिन्ना भी साड़ा अर्थमैटिक की सीरीज़ होएगी हरेक एग्जाम टारगेट करेगी, और साड़ी कोशिश रहेगी कि तुसी
ਟੋਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਟੋਟਲ ਸਕੋਰ ਕਰੋ। ਮੇਰਾ ਕਹਿਣਾ ਮਤਲਬ ਜੇ 25 ਨੰਬਰ ਦਾ ਮੈਥ ਆ ਰਿਹਾ ਤਾਂ 25 'ਚੋਂ 25 ਤੁਹਾਡਾ ਸਕੋਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿੰਨਾ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਵੱਧ ਰਿਹਾ ਸਾਰੇ ਬੱਚੇ ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫੋਕਸ ਕੀ ਰਹਿੰਦਾ ਕਿ ਇਹ ਦੋ ਸਬਜੈਕਟ ਤਾਂ ਇੰਨੇ ਅੱਛੇ ਹੋਣ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਾਡਾ ਸਕੋਰ ਕੀ ਹੋਏ ਟੋਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ, ਫੁੱਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਫੁੱਲ। 64 ਹੈ, ਇੱਕ 64 ਨੰਬਰ ਹੈ, ਇਸ ਐਡਿਡ ਨੰਬਰ ਆ ਵੀ ਨੰਬਰ ਹੈ, ਇੱਕ ਨੰਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਡ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਨੰਬਰ ਕਿੰਨਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ 157 1/7% ਆਫ ਇਟ ਸੈਲਫ, ਵਟ ਇਜ਼ ਦਾ ਓਰੀਜਨਲ ਵੈਲਿਊ। ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਆਹ ਦੇਖੋ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤੋ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਵੈਲਿਊ ਹੈ 10 ਰੁਪਏ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਵੈਲਿਊ ਹੈ 10 ਰੁਪਏ। 10 ਰੁਪਏ ਆਪਣੇ 'ਚ ਕੀ ਹੈ ਜੀ? 10 ਰੁਪਏ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਚ ਕੀ ਹੈ ਜੀ? 10 ਰੁਪਏ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਚ ਹੈ 100%। ਕੀ ਹੈ ਜੀ? 100%। ਮੈਂ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕਿੰਨਾ ਐਡ ਕਰਦਾ? ਮੈਂ ਕਿੰਨਾ ਐਡ ਕਰਨ ਲੱਗਿਆ ਜੀ? 5 ਰੁਪਏ ਹੋਰ ਐਡ ਕਰਨ ਲੱਗਿਆ। ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਮੈਂ 5 ਰੁਪਏ ਉਧਾਰੇ ਲੈ ਲਏ, ਮੈਂ ਐਡ ਕਰਨ ਲੱਗਿਆ ਤਾਂ ਰਿਜ਼ਲਟ ਕਿੰਨਾ ਬਣ ਗਿਆ ਜੀ? 15। ਹੁਣ ਇਹ ਰਿਜ਼ਲਟ 100% ਹੈ। 100% ਕੀ ਸੀਗਾ ਸਾਡਾ? 10 ਰੁਪਏ। ਰਿਜ਼ਲਟ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ? ਵੱਧ ਗਿਆ 100% ਤੋਂ। ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ? ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਰਿਜ਼ਲਟ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ? 100% ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਪਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਦੋਂ ਹੋਇਆ? ਜਦੋਂ 10 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਅਸੀਂ ਪੁਆਇੰਟ ਨੰਬਰ ਵੀ ਐਡ ਕਰਦੇ ਨਾ ਤਾਂ ਵੀ 100% ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਹੋ ਜਾਣਾ ਸੀਗਾ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਕਰਤਾ 5 ਰੁਪਏ ਐਡ ਕਰੇ ਤਾਂ ਰਿਜ਼ਲਟ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ? 100% ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਪਰ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਨਾ ਕਿੰਨਾ ਪਰਸੈਂਟ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਇਆ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋਏ ਕਿੰਨੇ ਪਰਸੈਂਟ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ? 15/10। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਚੇਂਜ ਕਿਵੇਂ ਨਿਕਲਦੀ ਹੈ ਜੀ। ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਚੇਂਜ ਦਾ ਮੀਨਿੰਗ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਓਰੀਜਨਲ ਵੈਲਿਊ, ਉੱਪਰ ਕੀ ਆਉਂਦੀ ਚੇਂਜ, ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਚੇਂਜ ਆਈ ਹੈ। ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਚੇਂਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਜੀ? ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਚੇਂਜ ਜਾਂ ਇਫੈਕਟਿਵ ਚੇਂਜ ਜੋ ਵੀ ਅੱਗੇ ਆਏਗੀ ਨਾ ਕਰਾਂਗੇ। ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਚੇਂਜ ਦਾ ਮੀਨਿੰਗ ਹੁੰਦਾ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਚੇਂਜ ਆਈ ਹੈ। 10 ਰੁਪਏ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਵਾਧਾ ਕਰਿਆ ਆਪਾਂ? 5 ਰੁਪਏ ਦਾ। ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਵਾਧਾ ਕਰਿਆ ਜੀ? 10 ਰੁਪਏ ਉੱਪਰ 5 ਰੁਪਏ ਵਾਧਾ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਕਨਵਰਟ ਕਰਨਾ 100 ਨਾਲ ਕੀ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ? ਮਲਟੀਪਲਾਈ। ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਕਨਵਰਟ ਕਰੀਏ ਤਾਂ 100 ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ, ਜੇ ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਸਾਈਨ ਹਟਾਈਏ ਤਾਂ ਬਟੇ 'ਚ 100। 10 ਰੁਪਏ ਸੀਗੇ, ਕਿੰਨਾ ਵਾਧਾ ਕਰਤਾ ਜੀ? 5 ਰੁਪਏ ਦਾ। ਅਤੇ ਕਿੰਨਾ ਵਾਧਾ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਦੇਖੀ ਤਾਂ? 50%। ਜਿਹੜਾ ਆਹ ਨੰਬਰ ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ ਜੀ? 150%। 10 ਰੁਪਏ ਸੀਗੇ, 5 ਰੁਪਏ ਐਡ ਕਰਿਆ ਤਾਂ ਕਿੰਨਾ ਬਣ ਗਿਆ? 15। ਰਿਜ਼ਲਟ ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ ਜੀ? 150%। ਮੈਂ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਡਾਇਰੈਕਟ ਵੀ ਲਿਖ ਸਕਦਾ ਜਿਵੇਂ ਰਿਜ਼ਲਟ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ। 10 ਰੁਪਏ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਨੰਬਰ ਆ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨਾ ਐਡ ਕਰਿਆ, ਕੁਝ ਤਾਂ ਐਡ ਕਰਿਆ, ਪਰ ਰਿਜ਼ਲਟ ਕਿੰਨਾ ਬਣਿਆ ਜੀ? ਇਟ ਸੈਲਫ ਦਾ 150%। ਇਹਦਾ ਮੀਨਿੰਗ 10 ਦਾ ਜਦੋਂ 150% ਨਿਕਾਲਾਂਗਾ ਕਿੰਨਾ ਬਣ ਜਾਏਗਾ? ਕਿੰਨਾ ਆ ਜਾਏਗਾ ਜੀ? ਉਹੀ ਇਨਕਰੀਜ਼ਡ ਨੰਬਰ ਆ ਜਾਏਗਾ। ਇਹਦਾ ਮੀਨਿੰਗ ਕਿੰਨਾ ਐਡ ਹੋਇਆ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ? 5 ਯੂਨਿਟ। ਇੱਥੇ ਵੀ ਕੀ ਹੋਇਆ? ਕੋਈ ਨੰਬਰ ਸੀਗਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਐਡ ਕਰਿਆ 64, ਓਵਰਆਲ ਨੰਬਰ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਚ ਕੀ ਹੈ? 100%। ਜਿਵੇਂ 64 ਐਡ ਕਰਨੇ ਆ, ਜਿਵੇਂ 64 ਐਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖੋ ਆਹ ਕਿੰਨਾ ਬਣਦਾ 150% ਦਾ ਮਤਲਬ 15/10। 150% ਦਾ ਮੀਨਿੰਗ ਕੀ ਜੀ? 15/10। 10 ਸੀਗਾ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਚ 100%, ਇਹਦਾ ਕਿੰਨਾ ਨਿਕਾਲਿਆ? 150%। ਰਿਜ਼ਲਟ ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ ਜੀ? 15। ਇਹਦਾ ਮੀਨਿੰਗ ਐਡ ਕਿੰਨਾ ਕਰਿਆ ਆਪਾਂ? 5 ਯੂਨਿਟ। ਆਹ ਕੁਸ਼ਚਨ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਐਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਣਾ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਕਿਵੇਂ ਕਰਵਾ ਰਿਹਾ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ। ਜਦੋਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਛੋਟੀ ਛੋਟੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਰੀਕ ਬਰੀਕ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਣਗੀਆਂ ਨਾ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਦਿੱਕਤ ਨਹੀਂ ਆਏਗੀ ਐਗਜ਼ਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ 100%। ਲੈਟ ਐਕਸ ਵੀ ਨੰਬਰ, ਆਪਾਂ ਦੋਨੋਂ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਲੈਟ ਐਕਸ ਵੀ ਨੰਬਰ ਕਿੰਨਾ ਐਡ ਕਰਿਆ ਜੀ? 64। ਐਡ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਰਿਜ਼ਲਟ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਚ ਕੀ ਬਣ ਗਿਆ ਜੀ? 157/1/7%। 157/1/7% ਨੂੰ 157/1/7% ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਕਿੰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਜੀ? 100%। ਆਹ ਕਿੰਨਾ ਬਣ ਗਿਆ? 57/1/7%। ਆਹ ਕਿੰਨਾ? 1। ਇਹਦੀ ਵੈਲਿਊ ਯਾਦ ਕਰੀਏ 4/7। ਜਦੋਂ ਸੋਲਵ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿੰਨਾ ਬਣੇਗਾ ਜੀ? 7। ਕ੍ਰੋਸ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰਾਂਗੇ 7 ਤੇ 4, ਕਿੰਨਾ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ? 11। 7 ਯੂਨਿਟ ਸੀਗਾ ਓਰੀਜਨਲ ਵੈਲਿਊ, 7 ਯੂਨਿਟ ਜੀ ਹੈ ਓਰੀਜਨਲ ਵੈਲਿਊ, ਪਰ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਜੀ? ਯੂਜ ਕਰਾਂਗੇ ਅੱਗੇ ਨੈਕਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਐਕਸ 11/7, ਐਕਸ ਪਲੱਸ 64। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਐਕਸ ਮਾਈਨਸ 11/ ਜਦੋਂ ਐਕਸ ਉੱਧਰ ਜਾਏਗਾ ਕਿੰਨਾ ਆਏਗਾ ਜੀ? 11x 11/7x ਜਾਂ 11/7x ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮਾਈਨਸ ਕਰੋ ਕਿੰਨਾ ਆਏਗਾ ਜੀ? ਜਦੋਂ ਐਲਸੀਅਮ ਲਾਂਗੇ 7x 7 ਆ ਗਿਆ ਜੀ, ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ? 11x ਦੇ ਵਿੱਚ 7x ਗਿਆ, ਕਿੰਨਾ ਰਹਿ ਗਿਆ? 4x 64। ਜਦੋਂ ਕੈਂਸਲ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ ਜੀ? 16। x/7 ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਆ ਗਈ? 16। ਤਾਂ ਆਨਸਰ ਕਿੰਨਾ ਆ ਜਾਏਗਾ? 16/7 ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ ਜੀ? 112। 112 ਕੀ ਸੀਗਾ? ਸਾਡਾ ਓਰੀਜਨਲ ਨੰਬਰ, ਪਰ ਐਡ ਕਿੰਨਾ ਕਰਿਆ? 64। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ 112 ਦੇ ਵਿੱਚ 64 ਐਡ ਕਰੀਏ
तो 112 का रिजल्ट कितना बनता है, 157 से 1.7% देखने वेरीफाई हो रहा है, और कितना बनता जी 176, 112 का 11/7 कितना बन गया 16, 16 को 11 गुणा करके देखो कितना बनता है, 16 दाया 160, तो एक बार 16 और ऐड करना है, तुम 11 को गुणा करना ना किमें करीदा, 16 दाया 160 तो एक 16 और ऐड कर दो कितना बन गया 176, यदा मत मीनिंग रिजल्ट की हो रहा है वेरीफाई, लैफ्ट हैंड साइड तो राइट हैंड साइड की आ रही है एक बार। हूँ आप देखते हैं दूसरे वे नाल, 157 से 1.7% फ्रैक्शन वैल्यू कितनी है जी 11/7, 7 यूनिट की है जी ओरिजिनल वैल्यू, 7 यूनिट का जो 157 से 1.7% निकालना तो रिजल्ट की हो जाता है इनक्रीज होकर कि बन जाता है, जो इनक्रीज रिजल्ट आ जाता कि बन जाता जी 11 यूनिट, पर 7 दे विच कुछ ऐड करे तां करके की बनया जी 11 यूनिट, पहला की सीगा ऐड करते सीगे तो रिजल्ट बनता सीगा, हुण की है पहले ही उन्होंने रिजल्ट निकाल दिता है, 7 यूनिट सीगा ओरिजिनल वैल्यू, इनकी इनक्रीज वैल्यू कितनी होगी 157 से 1.7% इनक्रीज होकर कितनी आ गई जी 11, तो इनक्रीज कितनी की आप 7 दे विच कितना ऐड करया जी 4 यूनिट, वो कहते कितना ऐड करया जी 16, कितना करया जी 64, कितना ऐड करया जी 64, एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई 16 आ गई, जे एक यूनिट की वैल्यू 16 है तो कढ़ना की जी 7 यूनिट, 7 यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई 16 × 7 112, नोट करियो ध्यान नाल, आ चीज़ों भी ध्यान समझना ता करके कोई पेपर दे तुहानू कोई दिक्कत ना आए। नैक्सट क्वेश्चन वाल वधदे हां जी, ज़्यादा टाइम ना वेस्ट कर दे, मस्ती मजाक भी करांगे कुछ मोटिवेशन गल्लां भी करांगे कि तुहानू नाल मोटिवेट करते रहिए, क्या दिनों दे विच पढ़ना की और पढ़ना की है और किवें पढ़ना है, अपना टाइम टेबल का शड्यूल किवें बनाउणा है, अपने टाइम में यूटिलाइज किवें करना है, और जिन्ना करवा रहे हैं घर सारा स्टडी किवें करनी वो तुम दसांगे, जो भी तुम बुक फॉलो करते हो जो एक चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा एक रीनू करो फिर उस तो बाद कोई भी बुक पिक कर लेना वो सारे क्वेश्चन ही होने, ये मेरी गरंटी है, जी मर्जी होएगी कोई भी तुम पब्लीकेशन की ले लेंगे बुक किसी भी रीडर की तो सारे ही क्वेश्चन लगभग थोड़े सॉल्व होंगे, पर तुम्हें की करना है एक रिदम के नाल चीज़ों हौली हौली सीखते जाना है, जो हौली हौली सीखते जाओगे तो तुहानू काफ़ी बेनीफिट होएगा, तो बेस भी क्लीयर होने। नैक्सट क्वेश्चन है जी 930 ऐड करते हैं इन्हां नंबर रिजल्ट बन जाता है 4 × 4 = 9% ऑफ इटसेल्फ, फाइंड द ओरिजिनल नंबर, लास्ट क्वेश्चन करा सीगा 112, तुसी ये देखो लास्ट वाले बच्चे तुसी ऑप्शन नाल करके देखना 112 है, और ऑप्शन नाल करके देखोगे फिर तुहानू असीं सोल्यूशन देंगे कमेंट दे विच, तुसी ऑप्शन नाल करके देखना कि ऑप्शन नाल किवें सोल्व होना है, 112 है, 133 है, 125 है और 130 है, आ तुसी लास्ट जिहड़ा क्वेश्चन करिया इस तो पिछे वाला वो क्वेश्चन ऑप्शन नाल करके देखना और कमेंट दे विच सोल्यूशन सेंड करना कि किवें करिया, आ क्वेश्चन भी ऑप्शन नाल बन सकता है, ठीक है जी, फिर आपां अगे देखांगे। 930 की करे एक नंबर के ऐड करे तो वह नंबर अपने आप का की बन गया 444 × 9%, 444 × 9% आपां नूं तोड़ना आउंदा जी, किवें तोड़ी दा जी 400% + 44 × 9%, 400% की मीनिंग है जी 4 × 44 = 9% का मीनिंग 4 कॉमन कर लो कि आ जाएगा 11 × 1/9%, हुण 11 × 1/9% की वैल्यू सानूं पता है जी कि जी 1/9 कि बन गया जी 4 + 4/9 कि गया एलसीएम 9 नाम चुक 36 36 4 कि आ गया जी 40, 9 यूनिट की सी साडी ओरिजिनल वैल्यू, जो 9 यूनिट ओरिजिनल वैल्यू है तो उसका कितना निकालिया जी आप 444 × 9%, देखो जिन्होंने लैंग्वेज बैरियर सीगा पंजाबी दे विच क्योंकि सारे हिंदी मीडियम या इंग्लिश मीडियम दे विच असी साडा मीनिंग की है साडा परपस यही है कि जिहड़े बच्चों को कोई दिक्कत आउंदी ना लैंग्वेज दे विच उन्हां लई ये दिक्कत ना रहे और अच्छा हो सीख पाउण, क्योंकि काफ़ी बच्चों को फेस करनी पैंदी है लैंग्वेज दी प्रॉब्लम, क्योंकि मैथ दे विच लैंग्वेज नहीं मैटर करदी, की करदा तुहाडा बेस किन्ना स्ट्रोंग है,
ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਇਹ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਬੇਸ ਸਟਰੋਂਗ ਕਰੀਏ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈਂ ਕੋਈ ਵੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਹੋਏ। ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਕੀ ਹੈ ਜੀ, ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਵਾ ਰਿਹਾ ਔਰ ਬੋਲ ਕੇ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦਾ ਮੀਨਿੰਗ ਕੀ ਬਣਦਾ। ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਵਾਰ ਵਾਰ ਤੁਸੀਂ ਰਿਪੀਟ ਕਰੋਗੇ, ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰੋਗੇ, ਵਾਰ ਵਾਰ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਦੇਖੋ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਫੀ ਹੈਲਪ ਮਿਲੇਗੀ। ਇਹ ਮੇਰਾ ਵਾਅਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੂਰਾ ਆਟੋਮੈਟਿਕ ਕੰਪਲੀਟ ਮਿਲੇਗਾ ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਵੀ ਆਏਗਾ। ਨੌ ਯੂਨਿਟ ਕੀ ਸੀਗੀ ਸਾਡੀ ਓਰੀਜਨਲ ਵੈਲਿਊ? नौ यूनिट सी साड़ी ओरिजिनल वैल्यू, इन्हें निकालिया कि 444 सी, 4/9% रिजल्ट कितना बन गया, इनक्रीज रिजल्ट कितना बन गया जी, 40। नौ यूनिट सी ओरिजिनल वैल्यू वह कितना निकालिया इटसेल्फ का, 444 सी, 4/9% कितना बन गया जी, वह 40। यह मीनिंग 40 तां बनया होना, 9 दे विच कुछ ऐड करया होना, कितना ऐड करया जी, 31 यूनिट। 31 यूनिट की वैल्यू कितनी है जी, 930। 1 यूनिट की वैल्यू कितनी है जी, 1 यूनिट की वैल्यू है 31, 30 कि जी 93। 1 यूनिट की वैल्यू 30, आप कि वैल्यू करनी है जी 9 यूनिट की, 9 यूनिट की वैल्यू क्ढा कि आ जाएगा, 30 इंटू 9 कि आ गया जी 270। आडे बेसिक्स आई सीखनी चीज़ें आप। 9 यूनिट सी ओरिजिनल वैल्यू, 9 यूनिट का 444 से 4/9% निकाले, रिजल्ट कि बन गया इनक्रीज होकर 40, रिजल्ट बनया 40। पर रिजल्ट कि ऐड कराया, 31 यूनिट ऐड कराया, वो कहें 930 ऐड कराया, 1 यूनिट की वैल्यू कि आ रही है मेरे 30, 9 यूनिट की वैल्यू कि आ गई जी 270। हुण आपां कुछ अगे क्वेश्चन वाल वधदे हां। इफ लेंथ ऑफ रैक्टेंगल, क्वेश्चन क्या आएगा तुहानूं मैं दसदा वी, इहदी लैंग्वेज जो भी आएगी। इफ लेंथ ऑफ रैक्टेंगल, इफ लेंथ ऑफ रैक्टेंगल इज इनक्रीज्ड बाय इज इनक्रीज बाय 37% एंड ब्रेथ इज डिक्रीज बाय 20%, फाइंड द परसेंटेज चेंज इन द एरिया। रैक्टेंगल का एरिया का फॉर्मूला तुम्हें पता होना है कि हों जी, आह वाली डिमेंशन जी होंगी, आह वाली फिगर एक कड़ी फॉर्म से जी रैक्टेंगल, जिंदी लेंथ और ब्रेथ की होंगी है अलग अलग होंगी है, लेंथ कुछ और होंगी है और ब्रेथ कुछ और होंगी है, दोनों इक्वल नहीं होंगे। लेंथ उन्होंने इनक्रीज कराया और ब्रेथ ने की कराया जी डिक्रीज, माइनस साइन डिनोट कर रहा जी, डिक्रीज कराया प्लस साइन कर रहा है इनक्रीज कराया। जो तो लेंथ में इनक्रीज करते हैं, ब्रैथ में इनक्रीज करते हैं, तो एरिया दे विच की होंदा जी चेंज होंदा है। तुसी ये देखो लेंथ में इनक्रीज करांगे और ब्रैथ में की करिया जी डिक्रीज, एरिया दे विच की आएगा। हुण फिगर की बन रहा है इस टाइप का, एरिया की आ रहा है जी, आ एरिया वध गया, आ वाला एरिया कट गया, तुसी देखना किन्ना चेंज है, इनक्रीज होया कि डिक्रीज होया। मैं तुहानूं दस्सिया सीगा तुसी 100% नाल करोगे, 100% मान के चलोगे तो उदा भी क्वेश्चन हो जाएगा, मैं तुम्हें दस्या सीगा, पर आप फ्रैक्शन वैल्यू में किमें यूज़ करना है तुसी देखो। लेंथ की हुई है जी इनक्रीज 37%, 37% का मीनिंग की जी 3/8। 8 यूनिट की सी इस रैक्टेंगल की ओरिजिनल लेंथ, 8 यूनिट कि मान ली जी, मैं 8 यूनिट ओरिजिनल लेंथ, इनक्रीज कि आया जी 8 यूनिट का 37%, तुम देखोगे तो रिजल्ट कि आ रहा जी इनक्रीज होकर प्लस का 3। जो तो 8 यूनिट के 3 ऐड करांगे कितना बन जाएगा जी, न्यू लेंथ बन गई 11। ब्रैथ कितनी डिक्रीज हुई जी 20%, तुम दस्या सीगा परसेंटेज वैल्यू नू फ्रैक्शन वैल्यू किवें यूज़ करना है। 5 यूनिट की सी साडी ओरिजिनल ब्रैथ, 5 यूनिट की सी साडी ओरिजिनल ब्रैथ, डिक्रीज कितनी हुई जी 5 यूनिट का, जो 20% निकालांगे रिजल्ट कितना आ रहा होगा 1 यूनिट की होया जी डिक्रीज, 5 यूनिट तो कितनी होगी जी 1 कट के 4 यूनिट, कितना डिमेंशन डिक्रीज होया, ब्रैथ डिक्रीज हुई है। एरिया का फॉर्मूला होंदा है रैक्टेंगल का, लेंथ इंटू ब्रैथ, एरिया का फॉर्मूला की होंदा जी लेंथ इंटू ब्रैथ।
एरिया निकालेंगे कि आ जाएगा जी लेंथ इंटू ब्रेथ कितना गया 40। ये किसी का साडा ओरिजिनल एरिया, ओरिजिनल लेंथ सी 8, ओरिजिनल लेंथ ब्रेथ सी 5, एरिया कितना आ गया 8 इंटू 5 कितना आ गया जी 40। हुण जिहड़ा चेंज है एरिया दे विच तुसीं देखदे आ नवीं लेंथ कितनी आ गई जी 11, इत्थे लिख लो ओरिजिनल आ गई न्यू, न्यू लेंथ हैगी जी 11 ते न्यू ब्रेथ है जी 4 कितना आ गया जी 44। तुहानूं दस्सिया सीगा परसेंटेज चेंज, चेंज कितने चाहता है हमेशा ओरिजिनल वैल्यू दे विच। अज मेरी इनकम हैगी है 100 रुपए, नेक्स्ट मंथ हो जाती है मेरी 150, वो जो कंपैरिजन करेंगे वो कि वैल्यू तो करेंगे पिछे वाली वैल्यू के उपर, ओरिजिनल वैल्यू के उपर। पिछे सी मेरी इनकम 100, हूँ हो गई है 150, जे कल नूं घट जाती है तो भी इन कंपैरिजन कितने उपर हुंदा है ओरिजिनल वैल्यू के उपर। पहला एरिया कितना सीगा 40, ओरिजिनल एरिया कितना सीगा 40, वध के कितना हो गया जी 44, पर वधिया कितना उन्हें कहा फाइंड द परसेंटेज चेंज इन एरिया, वो वाली चेंज परसेंटेज के निकालो। जो भी परसेंटेज चेंज निकालते हैं तो कि उपर निकाली जाती है ओरिजिनल वैल्यू के उपर, जिनी चेंज आई जो तो भी परसेंटेज कन्वर्ट करना है तो मल्टीप्लाई कितने करते हैं जी 100 नाल। किन्ना चेंज आया जी 4 यूनिट किन्ने उपर 40 उपर, 100 पिछे किन्ना चेंज आ गया जी जो कैंसल करेंगे किन्ना आ गया जी 10% परसेंटेज चेंज इन एरिया। इन्हें बोलते हैं आप सक्सैसिव इनक्रीज या सक्सैसिव डिक्रीज मैथड। आप डायरैक्ट भी तो कर सकते थे, हुण आई देखो इन्हें सोल्व करते हैं आई चीज़ में, जिते कुछ कैंसल होंगे रेशियो के कैंसल मारद 8 तो लेंथ कितनी होगी 11, 3 वध के 5 तो कितनी होगी जी 4। तुसीं ये देखो जे कैंसल हो रहा है तो इतने कैंसल कर दो कितना आ गया जी 2 कितना बन गया ओरिजिनल एरिया आ गया 10, न्यू एरिया कितना आ गया जी 11, कितना इनक्रीज़ होया 1 यूनिट किन्ने उपर 10 उपर, 100 पिछे कितना हो जाएगा जी 10%। तुसीं सीखना चीज़ों हौली हौली कि बेसिक्स नूं किवें तैयार करना है अपने, जो इस तरह चीज़ों सीखांगे तो साडा पेपर दे विच टाइम भी बचेगा और क्वेश्चन भी जल्दी क्रैक कर पावांगे। तो नैक्सट क्वेश्चन नाल वधदे आपां, इफ लेंथ ऑफ रेक्टेंगल इज इनक्रीज बाय 25% एंड ब्रैथ इज डिक्रीज बाय 20%। हूँ जी दोनों परसेंटेज वैल्यू आ कि फॉर्म चा इंटीजर फॉर्म च फ्रैक्शन फॉर्म च नहीं है। हूँ तीसरा मैथड एक सीखांगे जो भी दोनों वैल्यूज की हो इंटीजर फॉर्म के एक सक्सैसिव या इफेक्टिव जी चेंज होंगी है रिजल्ट परसेंटेज चेंज कह लो जो उन्होंने की नाम दे दें रिजल्ट परसेंटेज चेंज कि उस लेंथ इनक्रीज़ होने ब्रैथ डिक्रीज़ होने एरिए की इफेक्ट पै, लेंथ इनक्रीज़ होने ब्रैथ इनक्रीज़ होने एरिए की इफेक्ट पै, लेंथ डिक्रीज़ होने ब्रैथ डिक्रीज़ होने एरिए की इफेक्ट पै। तुसीं देखो परसेंटेज चेंज एक्स प्लस वाई प्लस एक्स वाई अपॉन 100 12% का साइन। जे कोई पहला वेरिएबल इनक्रीज़ होया तो प्लस का साइन लैके चलेंगे, जे पहला इनक्री वेरिएबल डिक्रीज़ होया तो माइनस का साइन लैके चलेंगे, दूसरा वेरिएबल इनक्रीज़ होया तो प्लस का, जो दूसरा वेरिएबल डिक्रीज़ होया तो माइनस का साइन। तुसीं ये देखो 25% की हुई है जी लेंथ इनक्रीज़ हुई है तो साइन की रहेगा प्लस का, ब्रेथ की हुई है 20% डिक्रीज़, हुण प्लस का साइन रहेगा क्योंकि ब्रेथ लेंथ की हुई है इनक्रीज़ 25%, चाहे परसेंटेज का साइन की ला लो तुसी ब्रैकेट तो बार। हुण ब्रैथ की हुई जी 20% डिक्रीज, तुसी देखो कितना बन गया जी 5, जो इन्हें सोलो करेंगे माइनस का साइन रहेगा क्योंकि ब्रैथ की हुई है डिक्रीज, साइन की आ जाएगा माइनस का, आ कितना बन गया जी 500, यदा मीनिंग की आ गया जी 5 - 5 0% की आ गया जी नो चेंज इन एरिया। आई क्वेश्चन आप करते हैं दूसरे मैथड नाल, तुसी देख लो इफेक्टिव परसेंटेज चेंज नू किवें यूज़ करते हैं।
लास्ट में करवाया सीगा 25%, 25% की फ्रैक्शन किनी जी 1/4, ओरिजिनल लेंथ किनी है जी 4 यूनिट, ये उपर कि इनक्रीज होया 25%, जो भी 4 यूनिट का 25% निकाला कि बनेगा जी, एक 4 ऐड होकर कि बनेगा जी 5 यूनिट, ओरिजिनल लेंथ से 4 यूनिट इनक्रीज हो गया होगी 5। हुण ब्रेथ देखिए, तो ब्रेथ कि जी 20% डिक्रीज, पहला से 5 यूनिट, 5 यूनिट का कि निकाला जी 20%, एक डिक्रीज हो गया कि बन जाएगी जी 4, 5 तो बाद कि बन गई जी 4। हुण एरिया देखिए तो कि आएगा जी, ओरिजिनल एरिया जी, ओरिजिनल लेंथ, ओरिजिनल ब्रेथ, अ न्यू एरिया, न्यू लेंथ एंड न्यू ब्रेथ, एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ कि बनेगा जी 20, और न्यू एरिया भी कि जी 20, कि चेंज आया जी 0 कि उपर 20 उपर, 100 पिछे कि चेंज आएगा जी 0%, नो चेंज। इस तरह तुम्हें करना क्वेश्चन किमें टैकल करना तुम देख रहे हो। अगे देखो जी नैक्सट क्वेश्चन आई करते हैं एक होर तरीके, तुसी ये देखो लेंथ नूं किन्ना मान लो जी 100%, किन्ना मान लिया जी 100%, जे 25% इनक्रीज होया तो न्यू लेंथ किन्नी आ जाएगी, न्यू लेंथ आ गई 100, 100 दे विच 25% इनक्रीज होकर न्यू लेंथ किन्नी बन जाएगी जी 125%, ओरिजिनल ब्रेथ किन्नी बनेगी जी, ओरिजिनल ब्रेथ किन्नी है जी 100% मान ली, डिक्रीज कितनी हुई जी 20%, न्यू ब्रेथ कितनी आ जाएगी जी 80%। हुण इन्हां दोनों आपां रेशियो दे फॉर्म च लिखते हैं 100% 125%, आ सीगी ओरिजिनल लेंथ, आ है न्यू लेंथ, आ सीगी साडी ओरिजिनल ब्रेथ, आ सीगी साडी न्यू ब्रेथ। जो सोल्व करांगे कितना बनेगा जी, तुसीं ये देखो परसेंटेज नाल परसेंटेज साइन कैंसल हो जाएगा, 25 के टेबल से जाएगा कि आ जाएगा जी 4, आ कि आ जाएगा जी 5, 20 के टेबल से जाएगा 5, आ कि आ गया जी 4, 4:5 आ बन गया 5:4, आ सी ओरिजिनल लेंथ, आए न्यू लेंथ इनक्रीज हो गए, आ सी साड़ी ओरिजिनल ब्रैथ, आए साड़ी न्यू ब्रैथ। देखो इतने कि बन रहा है 20:20, मीनिंग की बन रहा है जी नो चेंज इन एरिया। आप तीन मैथड नाल करया, हुण आपां देखदे हां जी नैक्सट क्वेश्चन। इफ साइड ऑफ स्क्वेयर, इफ साइड ऑफ स्क्वेयर इज इनक्रीज्ड बाय 40%, जेकर स्क्वेयर दी साइज नूं किन्ना इनक्रीज किया जाए 40%, इफ साइड ऑफ स्क्वेयर इज इनक्रीज्ड बाय 40%, फाइंड द परसेंटेज चेंज इन इट्स एरिया, फाइंड द परसेंटेज चेंज इन इट्स एरिया। एरिया दे विच कितना इफेक्ट पड़ेगा जेकर दी साइड नू इनक्रीज किया है, कितना इनक्रीज किया जी 40%। तुसीं देखो स्क्वेयर का डिमेंशन कितना होंदा है, स्क्वेयर दियां की होंदी जी चारों साइड्स की होंदियां इक्वल, और एरिया का फॉर्मूला क्या जी साइड इंटू साइड, जे साइड ए है तो कितना आ जाएगा जी साइड इंटू साइड ए स्क्वेयर, तो कह लो साइड इंटू साइड, पूजा गुणा पूजा साइड स्क्वेयर। मैं लास्ट में क्वेश्चन करवाया सीगा जेकर साडी इंटीजर वैल्यू है परसेंटेज कि फॉर्म से जी इंटीजर फॉर्म के, असं डायरैक्ट निकाल लें इफेक्टिव चेंज नाल, जो भी साडा परसेंटेज इफेक्टिव चेंज आया कि आ वाली 40% वधे और आ वाली भी साइड 40% वधे, तो एरिया दे विच की इफेक्ट पएगा, फॉर्मूला करया सीगा एक्स प्लस वाई एक्स इंटू वाई अपोन 100 बार परसेंटेज का साइन, जे इनक्रीज होया तो प्लस का साइन, जे इनक्रीज होया तो प्लस का साइन, पहली साइड भी इनक्रीज हुई है किन्नी जी 40%, दूसरी साइड भी इनक्रीज हुई है 40%, 40 इंटू 40 प्लस का साइन है तो प्लस का रहेगा, बार की रहेगा जी परसेंटेज का साइन।
40 + 40 कितना हो गया जी 80, 2 0 2 0 क्यों देंगे कैंसल, कितना आ गया जी 4 × 4 16। टोटल चेंज कितनी आ गई जी 96%। हुण दूसरा वे, दूसरा वे की करना है आपां फ्रैक्शन वैल्यू नूं किवें यूज़ करना है, आ इफेक्टिव चेंज ये आपां करांगे जदों कंपाउंड इंटरेस्ट करांगे जां डिस्काउंट करांगे उहदे विच सिखांगे सक्सेसिव नूं किवें यूज़ करना है। एरिया का फॉर्मूला है साइड इंटू साइड, परसेंटेज वैल्यू कितनी है जी 40%, 40% की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होगी 2/5, 40/100 2/5, 5 यूनिट की है जी स्क्वेयर दी ओरिजिनल डिनोमिनेटर जो भी वैल्यू होंगी है मैं मान लेना ओरिजिनल वैल्यू, 5 यूनिट की है जी स्क्वेयर दी ओरिजिनल वैल्यू, ओरिजिनल वैल्यू का मीनिंग ओरिजिनल साइड, पहला साइड कितनी सी स्क्वेयर दी ओरिजिनल साइड सी 5 यूनिट, 5 यूनिट, 5 यूनिट पर कितना इनक्रीज होया जी 40%, जो तो 5 यूनिट का 40% निकालेंगे तो कितना निकलेगा रिजल्ट, कितना बन के निकलेगा 2 यूनिट, कितना इनक्रीज होया 5 यूनिट पर 2 यूनिट, इनक्रीज होकर कितना आ गया जी 7 यूनिट। एरिया का फॉर्मूला क्या होता जी, एरिया का फॉर्मूला होता है साइड इंटू साइड जो साइड का स्क्वेयर, साइड कितनी है जी 5 इंटू 5 कितना हो गया जी 25, न्यू साइड कितनी जी 7 × 7 कितना हो गया जी 49, कितना चेंज आ गया जी 25 उपर, पहला एरिया कितना सीगा स्क्वेयर का 25 यूनिट, हुण कितना जी 49 यूनिट, कितना चेंज आ गया जी कितना वाधा हो गया जी 24 यूनिट का, किन्ने पर वाधा होया 25 रुपये उपर, 25 यूनिट पर वाधा होया किन्ने रुपये का जी 24 रुपये का, 100 पिछे कितना वाधा हो जाएगा जी तुसीं देखो कैंसल करांगे कितना आ जाएगा जी 96%, कितने जी वाधा होया जी जां चेंज कितने आया जी परसेंटेज चेंज इन एरिया। आ सीगा दा दूसरा मैथड, जो तुम 100% मान के करना है तो 100% भी हो जाएगा पर क्यों होता है लेंथ ही होता कैलकुलेशन के, तो करना है जी इफेक्टिव मैथड नाल जा करना है तुम फ्रैक्शन मैथड नाल। तो नैक्सट क्वेश्चन देखते हैं, इस तो बाद कमेंट के अपने रिव्यू देंदे रहना कि स्पीड बारे और कंटेंट बारे कि साडा कंटेंट किदां दा लग रहा है। हुण आपां नैक्सट वीडियो दे विच करांगे जिन्ने भी क्वेश्चन इहदे परसेंटेज दे होणगे, ये पार्ट टू रहेगा साडा, यह साडा की रहा बेसिक्स फ्रैक्शन नूं किवें यूज़ करना है, सक्सैसिव किवें यूज़ करना है, सक्सैसिव इनक्रीज या डिक्रीज़, कोई चीज़ दे विच इन्ना वाधा करता घट, कोई चीज़ नूं इन्ना घटाता। नैक्सट आपां करांगे प्राइज कंजम्पशन एक्सपेंडिचर इनकम बारे गल्लां, जो टैक्स बारे गल्लां करांगे, ठीक है जी। तां ऑल द बेस्ट, स्टे ट्यून्ड विद लर्निंग कर्व।